खबर है बलरामपुर से, जहां आबकारी उड़नदस्ता ने पलटन घाट के पास कार्रवाई करते हुए 140 बोतल कफ सिरप के साथ 3 आरोपियों को गिरफ्तार किया है। आरोपी कफ सिरप की बिक्री के लिए ग्राहक की तलाश कर रहे थे। कार्रवाई एनडीपीएस एक्ट के तहत की गई और आरोपियों को जेल भी भेजा गया है। ये आरोपी ग्राहकों की तलाश में थे जिन्हें कफ सिरप बेचनी थी और इसके साथ ही अब आबकारी उड़नदस्ता ने इन लोगों को पकड़ा है। अधिक जानकारी के साथ हमारे सहयोगी दिनेश आयाम जुड़ रहे हैं फोन कॉल पर। दिनेश, एक बड़ी कार्रवाई की गई है, 140 बोतल कफ सिरप के साथ 3 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। इस मामले में फिलहाल क्या अपडेट है? देखिए, तीनों के ऊपर जो उड़नदस्ता के आबकारी तीनों पर कार्रवाई करते हुए जेल भेज दिया है और उन्होंने बताया था कि 2 संदिग्ध जो है कि उनको पहले पता चला था जो कि सप्लाई करने वाले थे और उसके बाद उन्हें धर दबोचा। उसके बाद उन्होंने ये पता लगाया कि किनसे ये कफ सिरप इन लोगों ने प्राप्त किया है। फिर उसे बुलाया गया पैसे की लेन देन करके, फिर उसके बाद उन पे उसे पकड़कर फिर उसे जेल भेजा गया। जी, तीनों आरोपी अभी बिल्कुल, देखिए फिलहाल तीनों आरोपियों की गिरफ्तारी हो चुकी है जो कफ सिरप को बेचने के लिए ग्राहकों की तलाश कर रहे थे। दिनेश, आपका जुड़ने के लिए फिलहाल शुक्रिया।